हम लोग आपके लिए लेके आए हैं एकदम छोटा सा वैक्यूम चेम्बर के जिसके अंदर अगर आपको कोई छोटे से पैकेट के अंदर वैक्यूम सेट करना है या कोई छोटा सा जॉब रेजिन का आपने बनाया हुआ है और उसमें से डीगैसिंग करना है तो उसके लिए हम लोग आपके लिए एकदम छोटा और एकदम लाइट वेट में वैक्यूम चेम्बर बना के लाए हैं। ये जो आप देख रहे हैं इसमें यहां से आप देखेंगे तो हमने ये अंदर ग्रूव करके अंदर फिक्स किया हुआ है। आप ध्यान से देखिए, वैसे ही ये जैसे ट्यूब के अंदर इस पट्टी के अंदर हमने ग्रूव डाल के यहाँ पे फिक्स किया हुआ है ताकि कहीं से भी एयर लीकेज का कोई चांस नहीं रहे। इसके अलावा इसका जो हमने ढक्कन दिया हुआ है, ये ढक्कन को हमने यहाँ से कुरेदा हुआ है और यहाँ आप देख रहे होंगे कि स्टेप है, ये स्टेप इसके अंदर फिक्स हो जाता है जिसकी वजह से वैक्यूम अपने आप प्रॉपरली तरीके से काम करता है। और अगर फिर भी आप चाहें तो यहाँ पे होल वगैरह हमने दिए हुए हैं ताकि वो हिसाब से आप नट वगैरह फिक्स कर सको। इसके अलावा ये ऊपर हमने इनलेट और आउटलेट दिया हुआ है और ये वैक्यूम का गेज है कि अगर कोई पर्टिकुलर साइज आप मतलब पर्टिकुलर वैक्यूम को चेक करना है उसके लिए गेज यहाँ पे दिया हुआ है। इस तरह का एकदम छोटा सा वैक्यूम चेम्बर भी चाहिए तो हम लोग बहुत ही रिजनेबल प्राइस में आपको बना के देते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा ये आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइए। आपके दोस्त यार या किसी रिश्तेदार को लगता है कि ये चीज काम में आ सकती है तो उसके साथ जरूर शेयर कीजिए। नीचे कमेंट बॉक्स में नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देखेंगे तो इसके जैसे और भी हमारे कई सारे वैक्यूम चेम्बर के वीडियो की लिंक आपको देखने को मिल जाएगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो।